अगर मैं कहूँ सिर्फ किसी को जम्भाई लेते देखकर तुम्हें भी जम्भाई आ सकती है, रुको, ये सुनते सुनते शायद तुम्हें अभी भी जम्भाई आ जाए। लेकिन ऐसा होता क्यों है? असल में तुम्हारा ब्रेन सामने वाले की एक्शन को कॉपी करने लगता है। इसे कहते हैं कंटेजियस यॉनिंग। मतलब अगर सामने वाला जम्भाई ले तो तुम्हारा दिमाग भी वैसी फीलिंग ट्रिगर कर सकता है। और सबसे शॉकिंग बात, ये सिर्फ इंसानों में नहीं, कुछ जानवरों में भी होता है। अब सच बताओ, ये वीडियो देखते देखते तुम्हें जम्भाई आई क्या? अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।